हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ फराज अहमद और आप देख रहे हैं फराज इंजीनियरिंग अकेडमी। दोस्तों, ये माइक्रोवेव ओवन है डॉनस का, ये ऑन नहीं हो रहा। ये आप देख सकते हैं, इसकी मैंने सप्लाई लगाई हुई है, कनेक्ट है सप्लाई से, और ये इसका डिस्प्ले ऑन नहीं हो रहा। मैं आपको दिखाता हूँ इस पर क्या मसला है। मैं इसका कवर उतारता हूँ। इसके यहाँ पे स्क्रू लगे हुए हैं। नहीं फ्रेंड्स, मैं इसका ये स्क्रू खोलता हूँ। ये स्क्रू खुलेंगे इसके 1 2 ये 3 स्क्रू खोल के इसका कवर उतार के फिर मैं आपको बताता हूँ इसमें क्या फॉल्ट हो सकता है। सो फ्रेंड्स, इसके मैंने स्क्रू खोल दिए। फिर मैं आपको दिखाता हूँ ये खुलेगा कैसे। यहाँ से कोने से पकड़ के इसको ये ऐसे ऊपर उठाएं। यहाँ से इसको ऊपर उठा के यूँ इसको अपनी तरफ खींचे, ज़ोर से खींचेंगे तो इसका कवर उतर जाएगा। फ्रेंड्स, ये ओवन की इंटरनल कंडीशन है। ये इसका ट्रांसफार्मर होता है, ये मैग्नेट्रॉन गन है, ये इसका पैनल लगा हुआ है, और इसकी मेन सप्लाई ये है। सो फ्रेंड्स, ये इसकी इंटरनल कंडीशन है। ये आप देख सकते हैं, इसमें ये फ्यूज़ लगा हुआ है। ये फ्यूज़ लगा होता है 16 एम्पेयर का या 10 एम्पेयर का लगा होता है। देखिए, आपको मैं बता देता हूँ। हाँ, ये 15 एम्पेयर का फ्यूज़ है। ये मार्केट से आपको आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। 50 रुपये का या 30 रुपये का फ्यूज़ है ये। मैं फ्यूज़ को फिल वक्त शॉर्ट करके आपको दिखाता हूँ ये ऑन हो रहा है कि नहीं। सो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं, एक बारीक वायर मैंने ली है। मैं फिल वक्त इसका भी फ्यूज़ बना के आपको मैं चला के दिखाता हूँ इसको। ये आम 40-76 की तार हो या 23-76 की, उसमें से आप ये वाली 5 तारें निकाल लें। 5 तारों को इकट्ठा इस तरह ट्विस्ट करके आप फ्यूज़ की जगह पे लगा के भी इनको इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर आपके पास फ्यूज़ अवेलेबल नहीं है तो। मैं भी आपको ये लगा के दिखाता हूँ। वीडियो को गौर से देखिएगा शुरू से आखिर तक। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। सो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं, इसमें मैंने ये तार का टेम्परेरी फ्यूज़ लगा दिया है। ये फ्यूज़ मैंने लगा दिया इसका। ये आपको तार नज़र आ रही होगी। अभी मैं आपको इसकी सप्लाई लगा के चेक करवाता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये शोला आ रहा है इसमें, और यहाँ से आपको बीप की आवाज़ भी आएगी इसमें से। हमारा ओवन ऑन हो गया। अभी मैं आपको इसका फ्रंट डिस्प्ले दिखाता हूँ। ये देखिए, अभी इसको हम स्टार्ट करके देखते हैं। ये 30 सेकंड में इसको मैंने स्टार्ट किया। आप देख सकते हैं मेरा टेस्ट लैम्प का बल्ब भी जल गया। अभी मैं इसको यहाँ से स्टॉप करता हूँ। देखें आप, टेस्ट लैम्प का मेरा बल्ब ऑफ हो गया। मैं टेस्ट लैम्प की तरफ कैमरा करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, इसका मतलब हमारा ओवन ओके हो गया। तो वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। मेरी वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई चीज़ के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।